Please subscribe to Kids Zone YouTube channel and don't forget to press the bell icon to never miss an update. Kids Zone Pakistan. Almost there. बस कुछ seconds और. ओह, हाय बेनी। मैंने अपनी डिटेक्शन स्किल की मदद से पता लगा लिया है कि मुझे कुछ नहीं है, बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ ठीक, लेकिन आपको फ्लू है। मैं आपके लिए सूप लेकर आई हूँ, आप इसे पीजिए और आराम कीजिए। लेकिन मैं आराम नहीं कर सकता, इविल्स भी आराम नहीं करते। गो गो गैजेट पिलो फ्लॉफर। मैं हेल्प करती हूँ। बेनी, मुझे लगता है ये फ्रूट्स मेरी जासूसी कर रहे हैं। चीफ कोइम्बी। गैजेट, तुम अभी तक बीमार हो। मेरे पास एक नया मिशन है, लेकिन ये अब मुझे देना होगा। मुझे यहाँ से बाहर जाना है, प्लीज। वेल, ओके। एक मैड एजेंट म्यूजियम में घुसकर वहाँ के कीमती आर्टिफैक्ट्स चुरा रहा है डॉक्टर क्लॉ के लिए। तुम्हें पता लगाना है कि ये काम कौन कर रहा है और उसे रोकना है। ये मैसेज खुद तबाह हो सकता है। एक चोर? ये मैं संभाल लूंगी। मुझे नहीं लगता कि ये कोई अच्छा आइडिया है। तुम अभी सिर्फ एक ट्रेनी एजेंट हो। मैं अंकल गैजेट के साथ पूरा वक्त कांटेक्ट में रहूंगी। आई प्रॉमिस। हे, जब तक मैं बाहर हूँ आप इनका ख्याल रख लें। नो। हर चीज के लिए तैयार रहना ब्रेन। ये अब तक का सबसे बेस्ट गेम है। नहीं, ये अब तक का मेरा बेस्ट एजेंट है। इतने सारे आर्टिक्राफ्ट, हम तुम्हारे रूम को डेकोरेट कर सकते हैं मैट कैट। बल्कि इसमें कुछ कलर्स भी कर सकते हैं ताकि और खूबसूरत दिखे। लगता है चोर फिर से कार्रवाई कर रहा है। तुमने उसकी मूव्स देखी? मुझे स्कैन करने का मौका ही नहीं मिल रहा। और उसके पास वो लाइट कैसी थी? हमें अंकल गैजेट के पास वापस जाना चाहिए। और तुम अपने हाथ नीचे कर सकते हो। उस मिस्ट्री गाय की इंफॉर्मेशन तो कहीं नहीं मिल रही। क्या करें? कुछ समझ नहीं आ रहा। अंकल गैजेट होते तो क्या करते वो? लगता है कि मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। मैं आपको मिंटी या कुछ और ला कर देती हूँ। ब्रेन, क्या तुम अंकल गैजेट के लिए मिंटी बना दोगे? मैं सोच रही हूँ क्या वहाँ के सिक्योरिटी कैमरा से उसकी तस्वीर मिल सकती है। अंकल गैजेट, ना तो आप मदद कर रहे हैं मेरी और ना ही तस्वीर से कुछ मालूम हो रहा है। लेकिन ये कुछ जानी पहचानी है। हम हमेशा मैड एजेंट के एक कदम पीछे रहते हैं, तो हमें उससे एक कदम आगे रहना होगा। ब्रेन, मैं समझ गई हूँ उसे कैसे पकड़ना है। हम लोग थोड़ी देर में आ जाएंगे अंकल। आप सिर्फ आराम करेंगे, ओके? चाय के लिए थैंक यू। ये मत सोचना कि मैं तुम्हारे बारे में भूल गया हूँ, स्पाई फ्रूट्स। मैं ये खेल पूरी रात खेल सकता हूँ। मैंने सोचा अपनी फेवरेट ट्रेनी एजेंट को जाकर चेक करूं, तो ये जाल बिछाया है। बिल्कुल, ये रूबी नकली है, लेकिन मैड एजेंट इसे असली समझकर चुराने की कोशिश करेगा। गुड लक पैनी। वो आ गया। इसे अंदाजा नहीं है कि इसका सामना किससे है। अंकल गैजेट।
गैजेट रुकिए। आखिर ये हो क्या रहा है? ब्रेन, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि अंकल गैजेट चोर हैं। अंकल गैजेट, आप क्यों? अंकल गैजेट उठ जाएं। हाय पेनी। आप थे वो, आप चोर हैं। हमने खुद देखा था। आप चीजें क्यों चुरा रहे हैं? आप क्लॉ के लिए काम कर रहे हैं। हाँ? लेकिन क्यों? मैं कभी काम नहीं करूंगा डॉक्टर क्लॉ के लिए। मैंने और ब्रेन ने आपको खुद देखा है, और म्यूजियम में लगे सारे कैमरास में भी आप ही थे अंकल गैजेट। ओह वाह, मैं बहुत बुरा लग रहा हूँ। ये कितना गंदा है। ब्रेन, क्या तुम्हारे पास टिश्यू है? एक सेकंड, ये नज़ला हिल रहा है। ये नज़ला नहीं है, ये तो मोनोबॉट्स हैं। ब्रेन, अंकल गैजेट वो सीक्रेट मैट के एजेंट नहीं है। इनकी बॉडी को कोई सीक्रेट मैट एजेंट कंट्रोल कर रहा है। यस! तो मैं नैनोबॉट्स के सिग्नल से देख सकती हूँ कि इनको कौन कंट्रोल कर रहा है। क्या? अंकल गैजेट, प्लीज होश में आइए। मैं ये गेम पूरा दिन खेल सकता हूँ। हाँ, जानता हूँ मैं। वैसे ये बुक भी बहुत अच्छी है। क्या ख्याल है, एक्सचेंज करें? बिल्कुल भी नहीं। मुझे भी थोड़ा फन करना है। मानो उम्र हो गई है, लेकिन थोड़ा तो खेल ही सकता हूँ। ये जबरदस्त है। मैंने इसके प्रोग्राम के अंदर 50 नए कूल कॉम्बिनेशंस ऐड किए हैं जो गैजेट कभी नहीं कर सकता। हे, मेरा हाई स्कोर खराब मत करिएगा। आपकी बारी हमेशा कुछ ज्यादा ही लंबी हो जाती है। माना मैं इविल हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं मैं बेईमानी करूँगा। ये लो। अभी नहीं। समझ नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, लेकिन हमें सिग्नल को ट्रैक करना होगा। मुझे सोर्स मिल गया। ये एक पुराना वीडियो गेम वेयरहाउस है। चलो आ जाओ। ये क्या हो रहा है? ये खुद को क्यों मार रहा है? रुको, इससे दर्द हो रहा होगा। देखो मैंने कैसे वक्त को रोक लिया। मेरा तो जवाब ही नहीं हुआ। नहीं, आपने पॉज कर दिया है। ओह, अच्छा ठीक है। रीस्टार्ट करूं? नहीं, आपको होल्ड बटन दबाए रखना है, उसके बाद टॉगल को हिलाना है। नो, दूसरा वाला बटन। मैंने बटन कहा है, ट्रिगर नहीं। गॉड, मुझे दे। मैं समझ गया हूँ। हटो पीछे, मैं करूंगा ऐसे कमाल। ठीक है, आपकी मर्जी। वैसे भी वो लोग भाग जाएंगे। वो लोग भाग रहे हैं। वो क्या है, मैं लाइसेंस के बगैर ड्राइविंग नहीं करती, इसलिए तुम्हें चलाने के लिए कहा है। सामने देखो, आगे से मुड़ना है। यहाँ, राइट राइट राइट। हाँ, बस पहुंच गए। ओके। वहाँ कोई कॉइंस नहीं है। ये वो वाला गेम नहीं। क्या पता हो, तुम्हें मालूम नहीं? मैं जानता हूँ, वो लोग बाहर ही हैं। आपको तो कोई गेम नहीं आता। शायद ये टूट गया। हाँ, ये टूट गया। मैं करता हूँ। ये रहा वो सिग्नल जो अंकल गैजेट को कंट्रोल कर रहा है। हाँ, बस कुछ देर और। ओह, वो देखिए, वो रिसर्च कर रही है। कितनी क्यूट है ना। और अब मैं दिखाता हूँ कि बेस्ट प्लेयर किसको कहते हैं। ओह कम ऑन, सीरियसली, वो बहुत लकी है। या फिर ऐसा कहो, उसने तुम्हें दिखा दिया कि बेस्ट प्लेयर कौन है। बस अब अंकल गैजेट से नैनोबॉट्स को बाहर निकालना है। लगता है सारे नैनोबॉट्स निकल चुके हैं। अब हमें जर्म्स की फिक्र करने की जरूरत नहीं होगी। हाँ, वाह, ऐसा लग रहा है कई दिनों बाद जागा हूँ मैं। ओह नो, वो चोरी का सामान लेकर भाग रहे हैं। अगली बार तुम्हें देख लूंगा गैजेट। थैंक्स, लेकिन इसकी जरूरत नहीं। स्ट्रेंज येलिंग मैन, गो गो गैजेट कॉप्टर। पेनी, क्योंकि तुमने इस मिशन में बहुत अच्छा काम किया है, मैं तुम्हें म्यूजियम का इंचार्ज बना रहा हूँ ताकि तुम तमाम चीजें वापस ला सको। वाह चीफ, थैंक्स मुझ पर ट्रस्ट करने के लिए। गैजेट, एक बार फिर बेहतरीन काम करने पर तुम्हारा शुक्रिया। You're welcome, चीफ। लेकिन मेरी नींद पूरी हो गई। ओह नो,
लगता है नैनोबॉट्स की वजह से अंकल गैजेट को असली में फ्लू हो गया है। ये सब लोग कहाँ जा रहे हैं? तुम अब भी यहीं हो स्पाई फ्रूट। मेरी नजरें मुसलसल तुम पे हैं।